हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों ये देखो, हमारे पास एक फ्रिज का कंप्रेसर। आज हम इसको काटने वाले हैं, काट के दिखाएंगे कैसे क्या होता है इसके अंदर। और तो ठीक है, उससे पहले हम काटने से पहले इसका ऑयल निकाल लेते हैं। इसके अंदर ऑयल होता है, तो पहले इसका ऑयल निकाल लेंगे। और अब हम इसको काटना शुरू करेंगे। तो हमें काटना पड़ेगा यहाँ से इसको। ये जो वेल्डिंग है, इस वेल्डिंग को अलग करना पड़ेगा। ये यहाँ से ये जो लाइन दिख रही है, यहाँ से काटेंगे हम इसको। तो चलो शुरू करते हैं काटना। इसको कैसे कटेगा। ये देखो दोस्तों, हमारा कंप्रेसर खुल चुका है और देखो कितना क्लीन नज़र आ रहा है अंदर से, बिल्कुल। तो दोस्तों आज की वीडियो में इतना ही। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करना। इसके काटने का तरीका ऐसे ही काटना चाहिए। और जो ऊपर से काट देते हैं, यहाँ से अंदर भी कचरा भर जाता है और बिल्कुल गंदा हो जाता है। देखो बिल्कुल क्लियर निकला है, ये बिल्कुल सफ़ा सुथरा, बिल्कुल। दोस्तों हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, जो हम आगे अच्छी अच्छी वीडियो आपके लिए ला सकें। धन्यवाद।